फरफर नगर के पास एक तालाब था। उस तालाब के किनारे एक टूटी फूटी झोपड़ी थी। उस झोपड़ी में मोटू रहता था। मोटू, जिसका पेट तो बड़ा था, मगर आजकल हालात की वजह से उसे अपने मनपसंद समोसे भी नसीब नहीं हो रहे थे। मुसलसल बारिश की वजह से मोटू के पास कोई काम नहीं था और घर में खाने को कुछ न था। मोटू के साथ उसका एक अजीब मगर प्यारा साथी पिंक रोबोट रहता था और एक छोटी बच्ची माशा थी, जिसे मोटू अपनी बेटी की तरह रखता था। रात का वक्त था और बाहर मूसलाधार बारिश हो रही थी। ठंडी हवा झोपड़ी में घुस रही थी। पिंक रोबोट एक कोने में पड़ा था। बारिश की नमी की वजह से उसके सर्किट्स खराब हो रहे थे और वो बार बार कर कर की आवाजें निकाल रहा था, जैसे उसे खांसी हो रही हो। माशा ठंड से कांप रही थी। मोटू ने उदास होकर अपने खाली पेट पर हाथ फेरा और आसमान की तरफ देखकर कहा, ए ऊपर वाले, खाली पेट तो मेरे दिमाग की बत्ती नहीं जलती, मगर आज तो दिल भी बुझ रहा है। अगर एक पक्का घर होता तो मेरा ये रोबोट दोस्त खराब न होता और नन्ही माशा यूं न ठिठरती। छत से पानी टपक रहा था और सीधा पिंक रोबोट के सर पर गिर रहा था। रोबोट ने अपनी टिमटिमाती आंखों से मोटू को देखा और अपनी मशीनी आवाज में कहा, मोटू दोस्त, तुम उदास मत हो। जब तुम साथ होते हो तो ये टपकती छत भी मुझे किसी लेबोरेटरी से कम नहीं लगती। मेरे सर्किट्स भले ही जंग आलूद हो रहे हों, मगर मेरा सिस्टम कहता है कि सब ठीक हो जाएगा। तुम बस हिम्मत मत हारना। तभी माशा दौड़कर मोटू की टांग से लिपट गई और बोली, मोटू अंकल, मुझे भूख लगी है, मगर आप मत रोएं, मैं बड़ी होकर बहुत सारे समोसे लाऊंगी, हम फिर से खुश रहेंगे। अचानक एक जोरदार आंधी का झोंका आया और झोपड़ी की कमजोर छत उड़ गई। पूरा घर पानी में भीग गया। मोटू चीख पड़ा। माशा डरकर रोने लगी और रोबोट पानी पड़ने से झटके खाने लगा। मोटू ने बारिश में भीगते हुए आसमान की तरफ देखा और रोते हुए कहा, ए खुदा, क्या मोटू की किस्मत में सिर्फ भूख और तकलीफ लिखी है? मेरे दोस्तों का क्या कसूर है? मोटू ने हिम्मत की और माशा को गोद में उठाया, रोबोट को सहारा दिया और पड़ोस के एक अमीर सेठ जॉन द डॉन के बंगले पर गया, जो कहानी में मसदली लाल की जगह है। मोटू ने गड़गड़ा कर कहा, सेठ जी, मेरी छत उड़ गई है, मेरा रोबोट पानी से खराब हो रहा है, बच्ची बीमार है, बस एक रात के लिए बरामदे में जगह दे दो। सेठ ने हकारत से मोटू के फटे कपड़ों को देखा और बोला, अरे ओ मोटू, मेरे पास जगह नहीं है। अगर मैंने तुम जैसे गरीबों को पनाह दी तो मेरी इज्जत क्या रह जाएगी? जाओ यहाँ से, कहीं और जाकर छुप जाओ। मोटू टूटे दिल के साथ वापस उसी टूटी झोपड़ी में आ गया। उसने टूटी हुई छत के टुकड़े जोड़कर जैसे तैसे साया किया। वो पूरी रात माशा और रोबोट के आगे ढाल बनकर बैठा रहा। उसने सोचा, चाहे कुछ भी हो जाए, मैं अपने दोस्तों को टूटने नहीं दूंगा। अगली सुबह बारिश थम चुकी थी, मगर कीचड़ हर तरफ था। मोटू मायूस बैठा था कि तभी एक जानी पहचानी आवाज आई, मोटू मेरे यार। मोटू ने चौंक कर सर उठाया। सामने कोट पैंट पहने, चश्मा लगाए पतलू खड़ा था। पतलू शहर से वापस आया था। उसने मोटू की हालत देखी, टूटी झोपड़ी और बीमार रोबोट को देखा तो उसके पैरों तले जमीन निकल गई। पतलू दौड़कर आगे आया और मोटू को गले लगा लिया। मोटू यार, ये क्या हालत बना रखी है और तुमने मुझे बताया क्यों नहीं? मोटू फूट फूट कर रो पड़ा। मोटू यार, मैं हार गया हूँ। कर्जदार दरवाजे पर खड़े हैं, माशा भूखी है और रोबोट खराब हो रहा है। सब कहते हैं मोटू निकम्मा है। पतलू ने अपनी जेब से एक मोटी गड्डी निकाली और मोटू के हाथ में थमा दी। मोटू, मैं शहर में बड़ा साइंसदान बन गया हूँ और ये सब तुम्हारी वजह से है। याद है बचपन में तुमने अपने हिस्से के समोसे बेचकर मेरी किताबें खरीदी थी? आज ये पतलू जो कुछ भी है, मोटू की कुर्बानी की वजह से है। अब ये झोपड़ी नहीं रहेगी, यहाँ एक शानदार घर बनेगा। पतलू ने सबसे पहले सेठ का कर्जा चुकाया। सेठ पैसे देखकर हैरान रह गया। पतलू ने सेठ से कहा, गरीब को कभी हकीर मत समझना, क्योंकि वक्त बदलते देर नहीं लगती। पतलू ने अपनी इजादात और पैसों से वहां एक मजबूत पक्का घर बनवा दिया। अब पिंक रोबोट के लिए एक वाटरप्रूफ चार्जिंग स्टेशन था, माशा के लिए नर्म बिस्तर और खिलौने थे, और मोटू के लिए ढेर सारे गर्म गर्म समोसे। कुछ अरसे बाद हुकूमत की तरफ से भी ऐलान हुआ कि तालाब किनारे रहने वालों को जमीन के कागजात मिलेंगे। मोटू, पतलू, माशा और रोबोट अपने नए घर के बरामदे में बैठे थे। मोटू ने मुंह में समोसा डालते हुए पतलू से कहा, यार पतलू, सच कहते हैं, अगर सच्चा दोस्त साथ हो तो हर मुश्किल आसान हो जाती है। पिंक रोबोट ने अपनी लाइटें जलाई और बोला, डेटा प्रोसेसिंग मुकम्मल। नतीजा, दोस्ती दुनिया की सबसे बड़ी ताकत है। माशा हंसते हुए बोली, और समोसे भी। और यूं इन चारों की जिंदगी में फिर से खुशियां लौट आईं।